है बाजू में। सामने आ जा, चल जाना हॉस्पिटल बगल में। हाँ फुल फार्म का पेट्रोल पंप आई थिंक नियरेस्ट बोला
फोटोग्राफी का है दुनिया। पार्क का एंट्री है, मतलब लेक का एंट्री है। आम यहाँ बेचते रहता है। नीचे आम खरीद लेके गया था। बादल दिख रहा है। चलो ऐसा ही अगर आ गया सब कोई पास में टहल रहे हैं। हम बाइक से जा रहा है। बताइए क्या ठीक है, खराब चीज़ है। वहाँ पे अच्छी टक्कर क्या मस्त छोटा सा बच्चा को उसके पापा बैठा के स्कूटी पहना के लेके जा रहे हैं। रोड सब जगह बेंगलोर का रोड तोड़ गाड़ के पता नहीं क्या किया है। और बेंगलोर का रोड पे भी गाड़ी देख पाता है। ये देखिए बीच रोड के बीच में टावर। ओ इसके उधर से भी आ सकते हैं। शिट एक और रोड था। अच्छा है, बच्ची खेल रही है।
में काम चलेगा। क्या मस्त छोटा सा बच्चा हेलमेट पहन के जा रहा है साइकिल चलाते हुए। ये वाला हमको मस्त लगता है। अभी इसका फुल ये हो गया है बट ऐसा मस्त लगता है। बच्चा मस्त हेलमेट पहन के जा रहा है। बंदा लटक के काम कर रहा है। जेसीबी किधर जाएगा? चौड़ा है बट ज़्यादा गाड़ी आ जा नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि बीच में इलेक्ट्रिक का पोल तो नहीं बोलेंगे लोग, और एक अच्छा सा चर्च है। अंकल जी किधर जाएगा? दिया है 4 चक्का जा सकता है। आई डोंट थिंक उससे बड़ा गाड़ी आ सकता है। भी रोड है उसके अंदर मैं नहीं गया हूँ। क्या मस्त कुछ तक खेल रहा है। इसके पहले एक बार आया था तो मैं इधर गया था, इसका फिर लौट गया था। उस टाइम रात में आया था बट अभी आया हूँ तो आई नो दिस रोड एज वेल। ये किधर जाता है? अगर फोटो देखेंगे तो इसमें देखिएगा इधर इतना लैंड खाली है, पता नहीं क्या। ये तो स्कूटी से किया जा रहा है, इतना सारा लैंड खाली है, इधर भी पूरा खाली है। फोटो डाला तो इधर प्रिंट होता है, हाँ तब बनता है। आई थिंक जो उसके लिए होता नहीं नेक्स्ट वाला बताइए। ऐसा कचरा कचरा भी है अंदर जरा सकता है। यहाँ पे कोको कोला का बहुत सारा फैक्ट्री ये भी है पीछे से है फैक्ट्री से बहुत सारा कंस्ट्रक्शन होता रहता है। उसके ऊपर वाला रोड किधर जाता है हमको नहीं पता, बंद हो जाता है बट अभी बनाया है तो चलो फिर। छोड़ दिया भाई, इधर बनाया बीच में छोड़ दिया। क्या वोट नहीं दिया था क्या इधर का आदमी लोग?
नहीं दिया। क्या है अपार्टमेंट वालों को वोट का नहीं दिया भाई? नहीं नहीं मिलेगा। I guess I'm not good at that. But let's see. Photo lamination करता है। ओ भाई वॉली का प्रैक्टिस कर रहा था भाई। I know ये रोड कहाँ आता है। उधर जाएंगे तो फिर चंद्रा वाला रोड में चल जाएंगे, स्कूल वाला रोड। बट इधर जाएंगे तो फिर दिखेंगे यहाँ पे जहाँ पे सरकारी स्कूल। बच्चा व्हाट आर यू डूइंग बच्चा? ओ भाई मार्क्स मत देना भाई। ये वाला रोड निकलता है पता नहीं कहाँ पे। और टेस्टेड आंटी जी मैक्सो लेके जा रही थी। मैक्सो वाला मैक्सो भी आता था, मोर्टीन आता था, मैक्सो आता था। मैक्सो लेके जा रही थी। दुकान में कब रहता था। आपको यूज़ करने पर लिक्विड यूज़ करना होता है। 1 करोड़ प्लस का गाड़ी। कोई नहीं रहता है। चलिए चलिए ये बिल्डिंग सब बन के तैयार था, तैयार है मोस्ट ऑफ इट। पेड़ वेड़ भी लगाए हुए कितना अच्छा। बट कोई नहीं रहता।
जा रहा है आगे तो हम जाएगा तो हम करेंगे। मैं ट्राई नहीं किया था, अगर पता चला तो बढ़िया ही है। ये सवेनियर अपार्टमेंट्स, बट इसका उन्नति नहीं हुआ। नाम में उन्नति है बट उन्नति नहीं हुआ। स्कूटी वाला हमको में भी रास्ता दिखा दे भाई, जो मैच हो जाए समहाउ। रास्ता पीछे से काट लूँ। कहीं तो जा रहा है। ओह शिट, ओह शिट, सीरियसली ब्रो। अगर ये रास्ता वो रास्ता हुआ तो मैं कितना ट्रैफिक में फंसा हूँ, इसके का मतलब नहीं है। जन्नत। इस रोड में आके फिर छोड़ दिया था, मतलब इधर से स्ट्रेट गया हूँ बट इधर आके छोड़ दिया। ओ भाई, ये वो रास्ता था। गॉड गॉड। वॉक करके तो आदमी नहीं सकता है, शॉर्टकट मार के आदमी आ रहा है। इतना शॉर्टकट है भाई। यहाँ पे बिल्डिंग बना हुआ था, इसको तोड़ा है, पता नहीं क्या हुआ। अगला ले गया, अगला ले रहा होगा। ग्राम गोल्ड। ओ भाई, इतना ट्रैफिक क्या निकाल पाओगे? निकाल पाओगे? नहीं निकाल पाएंगे। बहुत बढ़िया। चलो फिर। लाइक कौन तो पहले आपको पानी दिखा रहा था बट अच्छा बनाता है। हेलो गाय गाय, हम तुम्हारे लेफ्ट जा रहे गाय गाय, हमारे तो राइट जा रहे बट हमने लेफ्ट तुम ठोक दिया। हाँ हाँ हाँ, JCB उड़ के जाएगा भाई। ठीक है, दिल्ली से ज़्यादा अच्छी बात है बट यहाँ पे थोड़ा कंट्रोल है।